गाइस मैं मधुर भाई साहब। आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा था कि मैंने चंद दिन पहले आपसे शेयर ये बात की थी। मैं तोते यानी पैरट्स लेने जा रहा हूँ, जाऊँगा अब कभी कल वो दिन। लेकिन गाइस कल वो दिन आ चुका था कि कल मैं अब तोते लेके आया। तो गाइस कल मेरी बैटरी का जरा कैमरा है ख़राब हो चुका था, इस वजह से मैं वीडियो ना बना सका। तो गाइस मैंने सोचा था कि आपके साथ बर्ड मार्केट के हवाले से कुछ मालूमात शेयर करूँगा, लेकिन गाइस कल मेरे कैमरे के ख़राब हो चुका था, इसलिए मैं वीडियो ना बना सका। चलिए गाइस अब मैं आपसे अपने तोतों के बारे में बताता हूँ। आज अहमद वो है हमारे तो न्यू पैरट। मैं आपको दिखाता हूँ गाइस, तो मैंने ताल लगाया हुआ है क्योंकि ये जो बच्चे हैं ना हाथ करके बहुत शरारती हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ नीचे उतार के। ये है गाइस हमारे पैरट। तो गाइस ये है गाइस हमारे तोते जो मैंने आपके साथ शेयर करने से, ये आप देख सकते हैं। ये मेरे पैरट है, मैं कल गायब मैं इसकी चाबी लेके आता हूँ। तो बस ये है इसकी क्लियर। अभी मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। खुल जा सिम। तो बस खुल गया, ये आप देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं गाइस। ये आप तोते अभी देख सकते हैं। अभी मैं आपको अंदर लेके जाके दिखाता हूँ। गाइस ये है पैरट्स। अभी मैं आपको बाहर निकाल के भी दिखाता हूँ गाइस। तो ये जो है गाइस वो जो पीछे है वो आप देखिए, ये आप देख सकते हैं जो स्टिक के ऊपर बैठा है ये मेल है, और जो पीछे है वो फीमेल है। गाइस उनका पेड़ बन चुका है। अभी मैं आपको इनको बाहर निकाल के भी दिखाता हूँ गाइस। बंद कर दें तो इसके अंदर से हम निकाल के दिखाएंगे गाइस। ये इनके बारे में मैंने यहाँ दाना रखा हुआ है। अभी मैं ये आपको इसके बारे में दिखाऊं। गाइस ये देखिए मिक्स दाना है, आप देख सकते हैं। इसको दोबारा रख देते हैं वापस। ये नीचे इनकी स्लेट है और ये चौक है, और ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये इनका चौक है, इसको दोबारा वापस रखते हैं। अभी अब तोते आपको दिखाता हूँ गाइस। यहाँ मैं इसलिए रखा हुआ है क्योंकि ये जो यहाँ एक दाना खाने के साथ वो भी खा लेंगे। तो गाइस इसलिए अब मैं वो उनकी मटकी है, अभी मैं आपको अंदर डाल के दिखाता हूँ। मटकी है गाइस। बस चलिए अभी मैं बाहर निकाल के दिखाता हूँ। गाइस देखना भी आप मेरे हाथ के ऊपर आके बैठ जाते, पहले तो आगे बैठ जाते थे, आप देखिएगा अभी देखना बैठते। वैसे मेरे हाथ पे तो बैठ नहीं रहे। स्टिक की वजह से मैं इसको पकड़ नहीं पा रहा, तो बस स्टिक को पहले साइड से हटाते हैं। ये स्टिक है, इसको भी साइड में रखते हैं और अब इनको पकड़ लेंगे।
ये मेरे हाथ के ऊपर बैठा था अभी। गाइस मुझे पकड़ाने ही जा रहा क्योंकि इनका जो है वो भी छोटा है। ये देखिए ये है तोता। गाइस देखिए कटिंग बहुत जोर से करता है गाइस, ये आप अभी देख सकते हैं इसको। अभी मैं इसको छोड़ अभी तो इसको छोड़ देते हैं। गाइस आप देख सकते हैं बहुत जोर से इसने मुझे काटा। तो अभी मैं फीमेल भी पकड़ के दिखाता हूँ गाइस आपको। बहुत जोर से काटते हैं, इनका भी बहुत पता लगा। देखिए निशान पड़ गया गाइस। मैं इसे भी पकड़ के दिखाता हूँ, तोती है ये। तो चलिए अब आपने तोता को देख ही लिया होगा, तोती को भी देख लीजिए। अब ऐसे ही बहुत जोर से काटते हैं गाइस, फिर मैं पकड़ नहीं चाहता इनको। तो गाइस ये हमारा मेल और ये फीमेल, ये तोती है गाइस, वो तोता। तो चलिए गाइस अब इनके अंदर इनके स्टिक्स भी लगा सकते हैं। ये भी मैंने रखी है, अभी स्टिक लगाता हूँ गाइस। ये यहाँ लगे और यहाँ पर देखिए गाइस अभी स्टिक लगे नहीं, बैट के ऊपर पहले ही आ गए। यहाँ तो नहीं लगाते वैसे, देखिएगा स्टिक के ऊपर बैठा हुआ है। अब स्टिक को दूसरी साइड से लगा देंगे जो गाइस। इनको पहले यहाँ रखते हैं स्टिक इनकी। गाइस अब तोते हैं, अब इनके स्टिक्स भी लग चुके हैं। तो अब इनको तारा लगा के इनको छोड़ते हैं इनके हाल पर। ठीक गाइस अब छोड़ते हैं इनको इनके हाल पर। और गाइस अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिए। तो गाइस अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो गाइस मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब कीजिए। गाइस अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। इनको उठा के ऊपर लटका देते हैं।